all those calculations squared by the distance from the area, we get slightly more than 10%. We get slightly more than 10%. That's the problem. So this is 1 point, less than 2 point average than the population. This probably does not compensate for many of the spaces that we have to do. Give one example. You see, it's difficult to build roads in hill areas. It's also true that we have to build many roads in hill areas. We are going to build it, we are doing it in a population where there are 1,000 people per square kilometer. So just imagine the amount of roads that we have to build in per square kilometer. The density of the roads has been much more than 1,000 people. These are some of the considerations that probably you can find very well. Getting land for building roads is very problematic. 60 to 70% of our urban infrastructure is under cultivation. There is hardly any barren land in India. Barren land in India, unused land. We don't have forest land. That's another problem when it comes to cultivation. More problematic that I want to ask you to say. You see, we are having a 10%, 12% growth rate, I guess, our education is talking that about. But the other side of the story is that agricultural growth, in spite of the 17% growth in the last year, which means 5% of the year, is just 5%. So 90% of the people of the state, this is the effective growth. And for 10% of the people of the state, the effective growth is not 12%, probably 15% or 16%. That's how we address it. This is not a problem for Bihar only. Even for whole of India, if you see the last 20 years, even over the last 2-3 years, where we had a low rate of 5%, 6%, we had 8% growth rate average for the 2 decades, 8% growth rate 2 decades. There also, for 60% or 75%, not 70%, 70% growth recession. For 70% of the world population, the effective growth is much less than 5%. The total growth is 3 or 4%. And for 30% of the population, we have growth at probably about something like 11%. This problem of dwelling, which is really young inequality, not only persists, it is being accentuated over the I do not see any response either from the planning commission or any of you in the field of work that this problem of duality is being accentuated and is normally high cost in the discussion, normally high cost in the discussion. That's the last. Okay. According to all the data that I see, rural areas are not places of agriculture alone. And in some cases, the non-agricultural part has become significantly larger than the agricultural part. One of the important reasons, for instance, why roads matter. Why does it? Because the roads increases hugely the possibilities of all kinds of ancillary services and manufacturing. I mean, if you've got oil seeds, they've got an oil seed crushing, you can have further processing. You can have repair shops of all kinds. You can have all kinds of value addition to whatever you normally see. Right? So, while 90% of your area is still rural, you could not have. Sorry, population is still rural. You could not have had 11% growth if those fellows in rural areas were only doing agriculture. I have not seen the breakup, but I'm sure you will find that the non-agricultural rural growth must be behind. I will say it instinctively without anyone, because that is what rural growth. Rural growth increase not just the agricultural growth, they increase the non-agricultural activity in rural. So you already got part of that. So when you say it's dualism, it should actually be a spectrum. It should be just, for some of those entirely on agriculture, suburban and industry. It will become a spectrum. And the denser the road network, the denser it should become. And a large number of places in America with a population of 800 are called towns. In here, people with 8,000, you are calling villages.
Then the question is why? And the only difference is what is the function and what is the infrastructure. India, you may say, actually Bihar is highly urbanized, but the urban areas don't have any infrastructure, so we call them villages. But you provide that infrastructure. As at some point of time, if you have a combination of connectivity and skills, you will take off. You are already taking off. If you are already growing at 11%, believe me, your chances of growing any faster than this are not high. There are very few cases anywhere in the world that you will grow very much faster than this. So while it's good to have that ambition, it would be very difficult to grow much because you are doing well. But as it would need to increase the spectrum, that gradually all your villages have to become towns. And the towns themselves will become centers for services as well as manufacturing. So it's not a question of saying only Patna. Some people will live in Patna and Patna, all others in rural areas. Or you should be having an explosion of 1,000 new towns. To the extent that you are, the advantage now of the so-called East-West Highway, Mr. Vaspai's and the Golden Quality Factor, which is only a small part of town, and now the dedicated rail corridor. You are getting massive infrastructure investments from outside, sir. You are very lucky that way. Many other states are not doing that. So you are getting these very, very large new things which are coming in. It's not called part of special category, but you are lucky enough that you're geographically, you are in the right path. So you're getting that rail corridor, you're getting the East-West corridor. Make use of them. To the maximum extent, you know, find ways where you can minimize the need for land and attract industries. Certainly the power situation, of course, we have worked 10 times. I mean, a certain amount of small new power projects I listened to the other day. You know, a few hundred megawatts there, a few hundred megawatts there. So you need to get to the situation of thousands of megawatts coming up. If you're really going to attract that industry. I mean, the way Shivraj Chauhan or Raman Singh have attracted industries because of that, plenty of power is available. Madhya Pradesh is also partly on the Golden Quadrilateral rail corridor, should take full advantage of that. They are very, very clear that this is not going to be the future of our focus. It is also because price equation is no longer there. Sorry? Price equation is no longer there. People do not have the choice except to go to Orissa and No, I would also say, you know, in terms, you know, the last prosperity arose partly out of people who migrated out, sent back remittances, and the remittances were then used highly productively. Bihar should find some way of doing the same. Bihar is also a high remittance economy. So now, partly, reforms of Mr. Nitish Kumar have already done it. As I said, you know, there is no point discussing Bihar at this point as a failing state in need of stimulus. It is already a successful state. It will be difficult to grow much faster. So it's making good use of its resources. So from my point of view, Bihar is not a case for saying, oh, this poor fellow, he really needs a lift up. No, sir. This is becoming a champion athlete. A champion athlete, you don't have to give steroids. Now, I'm Dr. Vijay, I'm taking a bit of knowledge. But we have to grow faster, where to put it in terms of three I's and two P's. Okay. Three I's are, I is not E by E, I. Infrastructure, industrialization, and institution development. Of course, infrastructure can be already made a beginning, and then there's a very fast development in terms of road network, etc. But industrialization, we are still at the very initial stage. We have a lot of other problems related to electricity, coding, and other issues. But institution development is one very important aspect which we have to focus upon. And of course, for all these things, there is a historical dimension where, you know, we always, when we talk about these states, we always talk about the permanent settlement system and the right body settlement system. So even though Bihar had permanent settlement system, but if you compare the states where the right body settlement system was there, so there are stark differences. But at the same time, when we compare it with the neighboring eastern state, West Bengal, you know, there were a lot of, you know, reforms which were taking place. So even though it was also a permanent settlement system state, so Bihar and, you know, throughout the country, when there was a lot of social reform movements were happening,
the Hindi hinterland, especially Bihar, UP, MP, Rajasthan, these were untouched by social reform movements. So the social reform movements in terms of anti-caste movement or anti, you know, the issues related to women, movements which were, you know, very, very much prevalent in other states and southern states, though those were not happening in Bihar during that particular period of time. So if we actually look at Bihar now, where we have to focus now is the human development, especially, you know, if you see the caste population, Bihar has a lot of BC caste population, especially when it consists of 65% to 70% BCs lived here. So when we actually see, because I'm also looking after BC welfare, so I'm looking at country by perspective in terms of BC welfare and BC development. So we actually see the Tamil Nadu government has introduced reservations way back in 1923, even before we got independence. But in Bihar, it was started along with the Bandal movement around 1925. Yeah. So there is a lag of almost 50 to 60 years where, you know, these people from these sections of the society, they could not actually enter into education and employment areas. So that is where, you know, we are actually lagging behind. So in terms of human development, and also, so that is, I think, that is one area where we have to focus very rigorously, you know, how to develop the 60 to 70% human population and bring them up in terms of education and then providing them meaningful employment. That is one issue. The other, the second key which I'm talking about is the parochial sentiment, you know. When, because I also talked to Manu today, the very famous Andhra poet, social reform, said, Deshamante Matti Kaluva, Deshamante Manishula, which means that country means not land or, you know, land or its natural, but a country means people. So what we are actually doing for those people. In terms of that, also, you know, we have to focus on human development. The parochial sentiment is a big credit goes to our honorable chief minister, who actually, you know, inculcated that right of parochial sentiment. Bihari Kailana, So inculcating that kind of parochial sentiment was never there in Bihar earlier. But you actually see how Shanti Rama Rao, back in 80s, Telugu pride, he celebrated that kind of pride, Telugu pride. After that, the story of Andhra Pradesh was entirely different. You actually see before the Shanti Rama Rao, after the Shanti Rama Rao. So like that, you know, now only, it's very late in the history you see, you know, so that's how the Therapeutic sentiment and Bihari pride has been inculcated very recently. So that has played a very important role in shaping the future of the particular. I would like to call subnational parochial parochial. It's not parochial. Parochial, we actually call it in terms of regionalism or regional aspirations. Not even regionalism, it is subnational. I would agree that there has to be enough substance before you will take pride. Bihar used to be a center of excellence. Now another, the Amartya Sen is trying to bring back one more center of excellence. So you need a number of centers of excellence of which you can justly be proud. Pride does not come in a vacuum. You have to be proud of something that you have actually achieved. You can currently say, I have achieved 11% growth for 10 years in medical sector. That is a thing of pride. What has been achieved in Bihar? All of us are looking and people like me come and visit. Precisely because, so this is something which you can take pride of, but it was not pride in a vacuum. So you need to do things before you can truly take pride in it. If you win the Ranji Trophy in cricket, that would be another matter of pride. But as I said, it would have to be an actual achievement which to get the people together. Institutional development you talked about. As I said, you know, it is that we have got rid of the old caste hang-ups, we are improving, they are now, the backward castes are coming up. It's a necessary part of the development. You have to go beyond that to centers of excellence. When people think of Bihar, they have to think of this excellent institution here
I mean, if you, why should you not have one of the most prestigious agricultural colleges in India? You should have. You have the best agronomic conditions. Why don't you have a center of excellence in agriculture? It's an obvious thing to have a center of excellence. Why should you not have the most important center of excellence in tractor group? How you deal with these issues? Well, why does Bihar not famous the same from everywhere in the world? People will come for this issue. You need to have institutions. Centers of excellence are where you have to go. Once that particular thing gets created, it becomes an alternative for Bihar to develop. Please remember, the world over, the era of industry is actually getting over in terms of employment. Even in the United States, in the West, employment in industry is not more than 15 to 20%. I mean, services are providing 70-80% of employment everywhere in the world. That is the trend we are going to do. You need to have these centers of excellence so that you are appropriately geared for the service economy of the future. So I would just say that you've done well so far. You have something to be proud of, but you need to create many more. And now I would like to invite our Chief Minister, he was committed not to speak, but to be like at least for 5-10 minutes. Bye-bye. मैं उनको सुनने आए थे, बोलने की कोई इच्छा नहीं थी, लेकिन जिस तरह से इंटरेक्शन हुआ अगर नहीं बोले तो इस तरह जरूर सुनते बोलने की जरूरत आ गई। दो तीन बातों पर कमेंट करना चाहते। एक तो हम आपका पढ़ते रहते हैं, तो आपका जीएम का भी हमने आर्टिकल पढ़ा और सेंड कर दिया, तो जीएम वाले को तो हम कम्प्लीटली डिसएग्री करते हैं आपसे। और सेंट के लिए हमने काफ़ी इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूशन जो हमारे हैं उनको लगाया हुआ है, और हमारे यहाँ जो इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट हैं और इसमें से एक जो हमारे अधिकारी हैं मौजूद हैं, हमने इन लोगों को बुलाकर मीटिंग की आपसे। जिस दिन आपका आर्टिकल आया है उसी दिन, वैसे हम सेंट के बारे में सोचते रहते थे, हम लोगों को ये इम्प्रेशन था कि हमारे यहाँ ज़्यादा जो सैंड है वो गंगा का सैंड या हिमालय से निकलने वाली नदियों का, और जो सैंड कीमती है बालू वो दक्षिण की नदियों का है, पर्टिकुलरली सोन का सैंड। सोन नाम ही पड़ा है सोना, सोन से वो मध्य प्रदेश से नदी निकलती है हमारे यहाँ काफ़ी दूर तक आती है। उसका जो सैंड है वो बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में सबसे अधिक इस्तेमाल होता है, मध्य प्रदेश सैंड। इसके अलावा साउथ की और नदियाँ जो हमारे यहाँ की है अंदर के साउथ की, वहाँ के सैंड का इस्तेमाल बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में होता है, वहाँ पर सैंड लोग निकालते हैं। गंगा नदी का सैंड का इस्तेमाल यह ज़्यादातर बर्थ फिलिंग वगैरह में होता है, तो सैंड का कारोबार बढ़ रहा है और इसमें कोई शक नहीं है। और ख़ास करके बालू को निकालने के लिए भी एक जिसको कह सकते हैं कि दो नंबर का इकोनॉमी भी विकसित हो रहा है उसके साथ साथ है, तो उस पर काफ़ी चोट करने के लिए हमने बालू की नीति भी बनाने का फैसला किया और उस पर काम चल रहा है, जो एक अलग चीज। लेकिन हमने इसको फिर से एग्जामिन करने के लिए और एक्सपर्ट से राय ली और वो सब इस पर काम कर रहे हैं। अगर हमारे यहाँ हमारे से निकलने वाले सैंड का कुछ हो सका तो निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा बालू उपलब्ध है। और पर्टिकुलरली शायद आपको मालूम नहीं है, आपको देश के हर जगह की जानकारी है, इसके बारे में भी जानकारी रखनी चाहिए जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए। गंगा में इतना ज़्यादा सिल्केशन नहीं है, तो सिल्क कैरिंग रिवर से ही हिमालय यंग माउंटेन माना जाता है, और काफ़ी सिल्क है। कोसी नदी जो हमारे यहाँ है वो सबसे अधिक सिल्क वाली नदी है दुनिया में, उसका स्लोप भी है, काफ़ी स्लोप से वो नीचे आता है जमीन पर, वो भी एक कारण। लेकिन इन सब चीज़ों के बावजूद जो हिमालय से निकलने वाली नदियाँ हैं गंगा में आती हैं, गंगा बंगाल की खाड़ी में जाती थी, और बहुत ज़्यादा सादा ज़्यादा सैंड जो था, सिल्ट जो था, पानी के प्रवाह के साथ ओशन में चला जाता था। हुआ क्या है कि जब से ये फर्क कम बराज बना, तो कहने को तो इंजीनियर यही कहते हैं कि इसमें सिल्ट डिस्चार्ज का स्ट्रक्चर है और रुकेगा नहीं, यही वो बार बार एश्योरेंस देते हैं, लेकिन हुआ नहीं। अभी हाल में
गंगा रिवर बेसिन अथॉरिटी जो प्रधानमंत्री जी की अध्यक्षता में है उसकी मीटिंग में हमने कहा 8-9 महीना पहले, और उस समय जो हमारे वाटर रिसोर्सेज मिनिस्टर्स थे उनको हमने बुलाया और लास्ट समर में हम उनको लेकर गए स्टेट प्लेन से, उनको हमने एरियल सर्वे कराया और पूरा फर्क का तक ले गया। यूपी से नदी जो हमारे यहाँ की है अगर हम बक्सर को लें तो गंगा में 400 क्यूमिक पानी आता है, और हम जब फरक्का के पहले छोड़ते हैं बिहार से तो 1500 क्यूमिक का डिस्चार्ज, तो गंगा में जितना पानी पहले से आता है उसमें और पानी ऐड होता है बिहार। बात अलग है कि गंगा के पानी का इस्तेमाल हम करना चाहें तो बहुत ज़्यादा क्लियरेंसेज की जरूरत होता है। लेकिन ये जो फरक्का में बराज बना और मैं नहीं जानता उसको और क्या पर्पस है, एक पुराना रिवराइन पोर्ट जो है हावड़ा का, सिर्फ उसको पानी देने के लिए मेरे ख्याल से लगभग 40,000 क्यूसेक वहाँ जाता है। इसके अलावा और कंट्री को क्या फायदा हो रहा है उस बराज से, ये मेरी बात समझ, और बिहार तो उसमें बर्बाद हुआ। और ये आप सिर्फ देखते जाइए, हर साल हम लोग पढ़ते थे गंगा किनारे पैदा ही हुए हैं यहाँ से 50 किलोमीटर के और पढ़े पटना में, तो गंगा नदी के किनारे ही चाहे वो साइंस कॉलेज में इंजीनियरिंग कॉलेज हो रहा, और हम लोग जरूर अक्सर हाँ जाकर गंगा किनारे बैठा करते थे घाट बना हुआ। और जो हालत नदी की पहले थी और आज है, पिछले 7 वर्ष बराबर हमको अपने एयरपोर्ट से फ्लाई करके जाना तो गंगा नदी क्रॉस करते और हर एक साल ये सिल्ट की मात्रा बढ़ती जा रही, देख करके स्थिति को हमने उनको भी लाया कि देख लीजिए आपका एक बराज कहाँ पर है बांग्लादेश के साथ अलग तो नेचुरल जो डिस्चार्ज था उसको छेड़छाड़ किया उसके चलते बिहार को बर्बाद हुआ, पता नहीं कौन आबाद हुआ, तो सिल्ट ज्यादा और जमा हुआ क्योंकि तो ट्रैफिक है ना, ट्रैफिक एक बार जाम होता गया तो अगर ट्रैफिक पटना में जाम होगा तो एक दिन दो दिन के बाद तो बनारस तक असर पहुंच ही जाएगा, तो वही जाम हो चुका और उससे ये कैस्केडिंग इम्पैक्ट का पीछे चले जाइए। वरना अब तो आज जो आंदोलन लोग कर रहे हैं गंगा नदी की अविरलता समाप्त हो जाएगी, जगह जगह ये टूटेगी। और 5 महीने पहले क्या दृश्य था और आज क्या दृश्य है, पिछले साल क्या था आज क्या था, अगर गंगा नदी को पटना के पास से स्टडी कर लीजिए तो आपको, इसलिए हमारे सिल्ट तो बड़ी भारी समस्या है और उसको निकालने में कोई इन्वायरमेंट की समस्या नहीं, बल्कि वो फायदा ही है अगर सिल्ट निकल जाए, डिसिल्टेशन हो। आप बात करते हैं अभी यूनियन बजट आया तो दूसरे वाटरवेज 3 और 4 के डिसिल्टेशन की बात फाइनेंस मिनिस्टर ने कही, लेकिन वाटरवे नंबर 1 है इलाहाबाद से लेकर के फरक्का तक उसके सिल्ट के डिसिल्टेशन की बात नहीं हुई। इसके डेवलपमेंट के लिए कोई ग्रांट पैसा मिलेगा, योजना बनेगी, इसकी चर्चा नहीं हुई। गौर से सुन रहा वित्त मंत्री के बजट भाषण, तो ये बहुत बड़ी समस्या है। तो हमको सिल्ट हमारे पास है, इसका हो सकता है तो हम उसको एग्जामिन करवा रहे हैं, अगर सिल्ट का कोई इस्तेमाल है बड़े पैमाने पर तो जरूर हम लोग चाहेंगे, और बालू की नीति भी बना रहे हैं। कोई दूसरा आपका था जीएम को लेकर, इसमें जीएम क्यों आता है, जेनेटिक मॉडिफिकेशन क्यों होता है, जब हमारे यहाँ ट्रेडिशनल मेथड या उसको इम्प्रूव करते हुए इवन हाइब्रिडाइजेशन के बाद भी किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन है। जीएम आया है अब उस पर जो पेस्ट अटैक, तो पहले तो आपने अन्य प्रकार से ट्रीट करने की कोशिश की, जब देखा कि बिल्कुल ही ये किसी प्रकार से ट्रीट नहीं हो सकता तो आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन, व्हाट इज दिस जेनेटिक मॉडिफिकेशन, इट्स अ जेनेटिक इंजीनियरिंग, आप तो फिजिक्स के विद्यार्थी रहे, तो आप उसमें कहीं का जीन्स निकाल करके डालते हैं ताकि वो रेजिस्टेंस पैदा करे। बीटी कॉटन आ गया, ठीक है बीटी कॉटन आ गया, लेकिन अंत में सीड का दाम और लोगों का डिपेंडेंस कहां गया। अब बात है कि जीएम, अब जीएम किस पर आता है बिहार में, हमने रोका है लिख करके रोका और रुकवा दिया। हमारे यहाँ जीएम आया किस चीज का, तो ब्रिंजल का बैगन, हमारे यहाँ बैगन बहुत प्रोड्यूस हो रहा है, कोई रोक नहीं है, ऐसा बता था बहुत अच्छा से यहाँ के किसान खेती कर रहे हैं बैगन की,
उनको पैसा मिल रहा है, मार्केट फ्लक्चुएशन अपनी जगह पर है, वो तो एक मार्केट नेटवर्क बनाने की जरूरत है। जिस बैगन में बिहार में कोई बीमारी नहीं उसमें बीटी ब्रिंजाल लाने की क्या जरूरत है? बीटी तो मतलब बायोटेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन तो होता है अगर कोई प्रॉब्लम हो तो, अपने आप में कोई चीज नहीं है कि हम इसको एडॉप्ट ही करें। हम अगर किसी प्रॉब्लम को दूसरी तरह से सॉल्व नहीं कर सकते हैं तो बायोटेक्नोलॉजी का सहारा लें, जेनेटिक मॉडिफिकेशन करते हैं। यू नेचर अपने आप ही जेनेटिक मॉडिफिकेशन करता है, अपने आप ही करता है। बहुत सारी चीजें आती है और उसको फिर म्यूटेट करती है, उसका रास्ता निकलता है। तो जीएम कोई अपने आप में सॉल्यूशन, वो ऐसा नहीं है कि सारे एग्रीकल्चर की समस्या का समाधान कोई जेनेटिक मॉडिफिकेशन। जेनेटिक मॉडिफिकेशन वही करना चाहिए जहां उसकी जरूरत। हमारे यहाँ बैगन में ब्रिंजाल में कोई प्रॉब्लम नहीं है, जरूरत क्या है? उसमें दूसरा जीन डाली है, उसका असर एनवायरमेंट पर, अगल बगल पर, अभी दुनिया भर में ये डिबेट है। नंबर वन। नंबर दो आया दूसरा मेज पर हमारे यहाँ मुझे मालूम है हमने विरोध किया, हमारे मेज की कोई समस्या नहीं। अभी आपके हम जानकारी के लिए बता कि मेज की बेस्ट वैरायटी और अनेक वैरायटीज का रिसर्च यही हुआ है, बिहार में हुआ। एक्चुअली क्या है कि बिहार इज अ केस, मैंने अंडर रिपोर्टेड स्टेट रहा है, आज भी है, बहुत लोगों को मालूम नहीं है। तो समस्या यह है कि यही पर हुआ है। और जब एग्रीकल्चर मिनिस्टर तो नॉर्मल बॉर्लो का आए थे, आप जानते हैं वीट और मेज पर ही उनका काम और नोबेल प्राइज उनको मिला था, तो उनको लेकर एग्रीकल्चर मिनिस्टर, यूनियन एग्रीकल्चर मिनिस्टर उनको पूछा गया। और उन्होंने जब बिहार में मेज का देखा तो वो इतना प्रसन्न हुआ। और उन्हीं के हाथों राजेंद्र एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पूसा ने एक वैरायटी रिलीज कराई थी, बहुत पॉपुलर वैरायटी, दैट्स डिफरेंट। अपने आप में कोई चीज नहीं, अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम है जिसका कोई समाधान नहीं है तो आप जेनेटिक मॉडिफिकेशन पर जाए। शॉप के लिए जेनेटिक मॉडिफिकेशन पर जाने की जरूरत है। जेनेटिक मॉडिफिकेशन ये भ्रम है कि अपने आप में हाई रिंग देगा, ये भ्रम है। हमारे यहां ना मेज में कोई प्रॉब्लम है ना ब्रिंजा में कोई प्रॉब्लम है, लेकिन ये मल्टीनेशनल कंपनियों के लिए दिखता है कि भाई एक बार इनको हम ट्रेडिशनल जो सीड्स हैं या नए जो सीड का विकास हुआ उसे हम निकाल देंगे, एक बार जीएम पर डिपेंडेंट हो जाएंगे तो ये पूरा का पूरा सीड मार्केट हमारे हाथ में। तो इस बात को भी समझना चाहिए इकोनॉमिस्ट और डेवलपमेंट इकोनॉमिस्ट। पॉलिसी की बात आप लोग करते हैं तो ये कोई समस्या का हल नहीं। हम इसको एक एग्रीकल्चर हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज, और एग्रीकल्चर रोड मैप हमने बनाया अभी 4 साल पहले पंचवटी में प्रधानमंत्री निवास पर एक इसको लेकर बैठक थी, तो जो वहां प्रेजेंटेशन दिया गया है बिहार को प्रोडक्टिविटी में सबसे नीचे था, हम चुपचाप सुन रहे। हमने एक ही बात कही कि ये सारे आंकड़े आपके पहले के हैं, अगले 2-3 साल में आप दूसरा आंकड़ा पाएंगे। आप दूसरा आंकड़ा पा रहे हैं, हमारा किसान प्रोडक्टिविटी में, पैडी के प्रोडक्टिविटी में चाइना का वर्ल्ड रिकॉर्ड तोड़ रहा है। और अब चाइना परेशान था, गार्जियन लिख रहा है तो चाइना उसका कह रहा है कि साहब नहीं नहीं हम विश्वास नहीं करते, और वो किसान से चाइनीज टीवी मिलने आया, उसके बाद हम उसका ऑफिस पहुंचे। अभी हाल की बात है, 10 दिन पहले की बात। तो उससे मैं पूछा कि भाई अब चाइना ने तो चुनौती दी है, तो कहा चिंता मत करिए हम उसका जवाब दे दो, हमने इन्वाइट किया है नेक्स्ट पैडी सीजन में आप आइए। वीट में नेशनल रिकॉर्ड बना रहा, पोटैटो में दुनिया का रिकॉर्ड बना रहा, आश्चर्य करेंगे। यहां कई तरह के काम हो रहे हैं जिसकी जानकारी लोगों को धीरे धीरे वर्ल्ड ओवर, आप कहां गार्जियन का आदमी और सीधे आ रहा है और देख रहा है उसको। पोटैटो में आप बिहार शरीफ के बगल में चले गए, पोटैटो का जो साइज है और जो यील्ड है वो केमिकल इससे नहीं हो रहा, ऑर्गेनिक फार्मिंग कर रहा है, वर्मी कंपोस्ट इस तरह की बात। अभी हाल में जोसेफ स्टिगलिट्स आए थे, जैसे आप घूम रहे हैं ना वैसे 4 दिन वो घूमे, और 4 दिन घूमने के बाद वो कहाँ गए, किसानों के बीच में गए। तो चंचल कुमार जी उनके साथ थे तो ज्यादा कुछ बता पाएंगे, लेकिन वो एक गांव में गए, उसका हमने उनका स्टेटमेंट पढ़ा
तो मेरी क्यूरियोसिटी हुई कि भाई वहां के किसानों ने क्या किया, अगर आप खुद भी जाए तो ये जो नालंदा का रूइंस है उसके ठीक बगल में गांव है, सारी पुत्रा का गांव है, सारी चक्कर लाता है, जो बुद्धिज्म को जानते होंगे सारी पुत्र से अवगत है, ठीक रूइंस के बगल में वहां वो गए थे। महिलाओं का देखा मशरूम का सिल्कर को, वो देख करके दंग रह गए। और जब हमने उन लोगों से बातचीत की सिल्कर ग्रुप में जो महिलाएं संगठित, लगता है कि कोई चिंता की बात नहीं, बहुत ही ब्राइट फ्यूचर है इस स्टेट का। लेकिन वो किसान जिसके काम को देखकर स्टिगलिट्स ने साहब ने कर दिया कि साहब यहाँ के किसान वैज्ञानिकों से ज्यादा होशियार है, ये कह दिया उन्होंने। ये लोग साथ थे एग्जैक्टली क्या कहा, हमने मीडिया में पढ़ा, मेरी ट्यूशन गाँव में गए, हमने कहा कि क्या किए जो स्टिगलिट्स इतने बड़े अर्थशास्त्री हैं वो आपकी तारीफ के फूल बांध रहे। तो हमने खुद भी देखा उस किसान ने क्या किया था कि अपने प्लॉट पर एक हिस्सा वो किए हुए था ऑर्गेनिक फार्म और फूल गोभी का कॉलीफ्लावर, और वो ह्यूज साइज सुंदर देखने में लग रहा, ऑफ वाइट और बिल्कुल कसा, ये है ऑर्गेनिक फार्म। और ठीक बगल में उसने किया हुआ था केमिकल ट्रेडिशनल और पेस्टिसाइड डाल। हम गए थे जिस दिन, उस दिन उस पर बैगनी कलर आ रहा फूल गोभी के ऊपर, और हमने देखा तो स्टिगलिट्स ने पूछा कि बगल वाले खेत में उतना अच्छा क्यों नहीं, ये किसका है, कहा कि मेरा। तो कहा क्यों, तो कहा कि हम खुद देखना चाहते थे कि हम जो ऑर्गेनिक खेती कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं या गलत कर रहे हैं, इसलिए हमने एक हिस्सा ऑर्गेनिक किया, एक हिस्सा केमिकल फर्टिलाइजर और पेस्टिसाइड पर, और नतीजा हमारे सामने में। इसी को देख करके अमेरिका से चलकर जोसेफ स्टिगलिट्स ये बोल रहे कि किसान यहाँ वैज्ञानिकों से ज्यादा सफल, हम कृषि वैज्ञानिकों को बताते हैं। तो जब एक पेस्टिसाइड्स और केमिकल फर्टिलाइजर और बगैर उसकी उससे ज्यादा ज्यादा प्रोडक्टिविटी बेटर क्वालिटी आ रहा है, तो हम हाथ जोड़कर प्रार्थना करें कि जीएम को आप ही विजिट कर रहे, मेरा एकाग्रह हो, इसके बारे में इतना इनेमर्ड होने की जरूरत नहीं। एक मेरा व्यक्तिगत सुझाव है, वैसे तो आप सब विद्वान लोग हैं अपने हिसाब से चलिएगा, लेकिन हम एक्टिविस्ट हैं, इस नाते हम देखते हैं और हम लोगों से सीखते हैं, हम लोगों के बीच में जाते हैं, लोगों से सीखते हैं, समझते हैं, बहुत काम हो रहा है, महिलाएं काम कर रही हैं, लोग काम कर रहे हैं, और ये एक उत्साह का वातावरण है। इसलिए एग्रीकल्चर रोड मैप ये 5-5 से उत्साह है, एग्रीकल्चर रोड मैप हमने 5-6 चीज पर फोकस किया 2008, उसका नतीजा यह है मशरूम शहद अब लार्जेस्ट प्रोड्यूसर हो गया मेरा, अभी लोगों को मालूम भी नहीं। 2008 के रोड मैप पर जोर दिया, अब 2012 में हमने 5 साल का नया रोड मैप बनाया, इसमें चाहे वो क्रॉप्स हो, वेजिटेबल हो, फ्रूट हो, मिल्क हो, फिश हो, पोल्ट्री हो, हर चीज पर एक इंटीग्रेटेड बनाया। और यही नहीं, हम पूरे बिहार का फिर से सर्वे कर रहे हैं, जमीन के बारे में हमारे पास रिकॉर्ड्स नहीं है, सर्वे बहुत पहले हुआ, रिविजनल सर्वे भी कभी होता था, 20-20 साल तक चल रहा है पूरा नहीं। तो हमने फिर से सर्वे का तय किया, वो सर्वे का काम शुरू हो गया पायलट बेसिस पर एक दो जिले में, चूंकि टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो रहा है, और उसके बाद हम जाएंगे कंसोलिडेशन। तो 3 ईयर सर्वे, उसके बाद का 5 साल कंसोलिडेशन, 8 साल के बाद जो बिहार में एग्रीकल्चर में जमीन का प्रॉब्लम है वो बहुत हद तक रिजॉल्व रहेगा, और उसका फायदा ये होने जा रहा है कि एग्रीकल्चर रिवोल्यूशन तो हमारा कितनी तेजी से होगा इसको कोई ठिकाना नहीं। जमीन का प्रॉब्लम जहां का तहां है, तब हम ग्रो कर रहे हैं एग्रीकल्चर, जिस दिन वो रिजॉल्व हो जाएगा, जमीन के जो ये हैं दस्तावेज हैं वो अपडेट हो जाएंगे, तो बात ही कुछ और होगी, कर वो भी हमारे एग्रीकल्चर। हमारा दूसरा है कि 2005 के हैबिटेशन तक हम पक्की सड़क ले गए, प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में 1000 था, फिर 500 हमने अपना 250 किया, एक नई योजना उसको हम इस साल से लॉन्च कर। इसके अलावे एग्रीकल्चर के लिए डेडिकेटेड फीडर इलेक्ट्रिसिटी पर, और स्टोरेज, कोल्ड स्टोरेज, कोल्ड चेन, बैकवर्ड फॉरवर्ड लिंक के मार्केट, हर एक चीज का उसमें शामिल किया है एग्रीकल्चर रोड मैप, और उस पर हम काम कर रहे हैं। हमारा इस बार का प्रोडक्शन रिकॉर्ड हुआ है लास्ट ईयर का,
इस साल के तो सारे फिगर्स आएंगे कुछ दिन के बाद, अभी हम जो देख रहे हैं पैटी का बहुत अच्छा हुआ है। हमारा प्रोक्योरमेंट का बिहार में प्रोक्योरमेंट वगैरह नहीं होता था, हमने जो बात आपसे कही थी उसमें सही था, लेकिन पिछले साल हमने जमकर प्रोक्योरमेंट किया, हमने पैक्स को एक्टिवेट किया और बिहार गवर्नमेंट ने अपने खजाने से 1500 करोड़ रुपया प्रोक्योरमेंट के ऑपरेशन में डाला और करीब करीब 3000 करोड़ रुपए के बैंक गारंटी अपने पैक्स को एसएफसी, उसका नतीजा होता है एफसीआई अभी भी धोखा दे रहा, अभी भी हमारा जो है बहुत सारा धान चावल में मिलिंग करने के बाद वो अभी ले नहीं पाए, वो धीरे धीरे चल रहा लास्ट। इस साल की स्थिति दूसरी है, इस बार हो रहा है लेकिन मार्केट प्राइस ऑलमोस्ट पैडी का जा रहा है ऊपर। देख लीजिए बिहार में बाहर के ट्रेडर आ रहे हैं बिहार में धान खरीदने, तो बिहार भी एक सरप्लस स्टेट है, इससे बड़ा क्या प्रमाण। अगर लास्ट ईयर 21 लाख टन प्रोक्योरमेंट हुआ तो इस बार तो हम लोग 30 पर जाते, ऑलरेडी लगभग 12-14 के करीब पहुंच चुके हैं, लेकिन ये पता चल रहा है कि मार्केट प्राइस भी ऑलमोस्ट उसके बराबर है। खैर एक नया सिस्टम हमने किया है, किसान को तत्काल पेमेंट पैक्स के माध्यम से, पैक्स का धान एसएफसी देगा, मिलिंग कराएगा और एसएफसी को देगा, एफसीआई को देगा। ये प्रोसेस हमारा चल रहा है, अगली बार से तो हम डिसेंट्रलाइज प्रोक्योरमेंट पर जाएंगे, हम एफसीआई के भरोसे नहीं रहेंगे, खुद ही प्रोक्योर करेंगे। लेकिन आपको आश्चर्य होगा इस बिहार में अभी जो कुछ लोग बता रहे थे, यानी प्राइमरी प्रोसेसिंग यूनिट भी नहीं थी, यहाँ का धान मिलिंग के लिए यूपी और पंजाब जाता था। हमने तय किया कि हम अपनी कैपेसिटी बढ़ाएंगे, बढ़ रहा और ये पूरा प्रोक्योरमेंट ऑपरेशन लास्ट ईयर हुआ, हार्डली बहुत कम पड़ोस पड़ोस यूपी या बंगाल या कहीं और मिली हुई, सब बिहार। अब धीरे धीरे कैपेसिटी और बढ़ रही, तो प्राइमरी प्रोसेसिंग की तो कैपेसिटी ही नहीं थी। आप करेंगे हमारा मिल्क पाउडर का प्लांट भी, हमारा मिल्क प्रोसेस होने के लिए यूपी जाता है, मिल्क पाउडर में कन्वर्ट। तो यहाँ तो इतना ज्यादा जो प्राइमरी सेक्टर है नीचे दबा हुआ है, तो इस सब पर काम होगा, इसके रिजल्ट्स आए। लेकिन हम एक चीज पर आपको कहेंगे कि आप पुनर्विचार करें, पहले न डॉक्टर मनमोहन सिंह मानते थे न कोई मानते, चिदम्बरम साहब ने कहा कि हम रिविजिट करेंगे, बजट स्पीच में कहा कि रिविजिट करेंगे, क्राइटेरिया ऑफ स्पेशल कैटेगरी। अब आप यहां बोल गए ना, यहाँ पर दो धारा है बिहार, एक धारा है जो मानती है कि स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिलना चाहिए और ये हमारे भले के लिए, और एक धारा है जो कहती है कि ये हमारे बारे में कि नाटक कर रहा, बकवास कर रहा, ये कभी मिल ही नहीं सकता है और ये इसके लायक ही नहीं है। आपने कुछ दूसरे संदर्भ में कहा, आपके अपने व्यूज है उस संदर्भ में आपने कहा, लेकिन कल खबर बनेगी कि बिहार डिजर्व ही नहीं करता है, बेकार चीज है स्पेशल कैटेगरी, तो उसका जाएगा। इसलिए हमको यहाँ आपको टोक करके कुछ बात बताना बहुत जरूरी है। अब बिहार के बारे में आपने बार बार कहा है, यही हमारे कुछ विरोधी कहते हैं कि जब कह रहे हैं कि बिहार ग्रो कर रहा है तो स्पेशल कैटेगरी की क्या जरूरत है। अब यही समझना होगा आप जैसे कमेंटेटर्स को, कॉलमिस्ट को, इकोनॉमिस्ट को, बिहार का नैरो बेस है इसलिए ये ग्रोथ रेट दिख रहा है। और आज भी जो इंडिकेटर्स हैं, चाहे पर कैपिटा इनकम हो या इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो या अभी आपने कह दिया कॉरिडोर को लेकर के, नहीं अभी भी हमारा बहुत लो है, चाहे रेलवे हो या रोड हो, हाईवे भी उसमें काफी नीचे हैं। पर लाख पॉपुलेशन को आप लेंगे तो हम नेशनल एवरेज से काफी नीचे हैं। ठीक है हमारा मैटरनल मोर्टेलिटी रेट या आप समझिए इम्यूनाइजेशन का, रूटीन इम्यूनाइजेशन का, सबका आप नेशनल एवरेज पर हम पहुंचे। इस प्रोग्रेस के बावजूद आज भी ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर्स पर हम नीचे, बिलो पॉवर्टी लाइन मैक्सिमम, हम अभी पुअरेस्ट स्टेट। ये जो आप कह रहे हैं कि पॉवर्टी नहीं घटी वो आंकड़ों की बात है, हमारे यहाँ तो पुअर जो ना तेंदुलकर कमेटी ने, और ये तो पूरी लड़ाई हुई है यहाँ पटना में इंटरनेशनल कॉन्क्वेयर कन्वेंशन हम लोगों ने किया पॉवर्टी पर, और उसके बाद एक वहां से डिक्लेरेशन हुआ वो दिया गया प्रधानमंत्री जी को, तो एक दो कमेटियां बनी जिसमें सीरियस काम करते हैं। तो तेंदुलकर कमेटी गई है जहां पॉवर्टी बिहार का 53%, पहले तो हमारे बारे में कहते थे 40% के आसपास है, जो गलत है।
53% भी सही नहीं है। हमारे पास 60% लोग गरीबी रेखा के नीचे, और इसको ठीक से एक बार हम एसेस नहीं करेंगे तो ना पॉवर्टी से लड़ेंगे ना पॉवर्टी बिलो पॉवर्टी लाइन लोगों को हम ऊपर कर पाएंगे। तो ये दो है, कुछ काम हो रहा है नैरो बेसिस पे, ग्रोथ रेट है, अब किसान को काम कर रहे हैं, सब जगह काम हो रहा है। आपने ठीक कहा कि यहां जब हौसला लोगों का आया है, सबसे बड़ी बात है ये यहाँ बोटेनिकल गार्डन है जहाँ लोग पटना के बहुत लोग टहलने जाते हैं। आप देख लीजिएगा जो भी छोटा सा एलिट तबका पटना का है वही जाता है टहलने के लिए। आप आज से 7 साल पहले वहां जाते हैं तो वहां उसके बाहर मिलती है आपको एम्बेसडर मारुति 800 इस तरह की गाड़ियां उसके बाहर मिलती बोटेनिकल पार्क के। आज आप सब तरह की गाड़ियां उसके बाहर आपको, इसका मतलब ये नहीं है कि 7 साल में इतनी आमदनी हो। पैसा पहले भी था, वो भी डर के मारे नहीं खरीदते। मारुति 800 को भी बाएं दाएं कुछ ठोकर मार देते थे ताकि कोई इसको उठा न ले जाए, ये बुरा था। तो आपने ठीक कहा कि जैसे ही शुरू हुआ आर्म्स एक्ट से और कन्विक्शन शुरू हुआ तो बाकी सीरियस ऑफेंसेस का भी कन्विक्शन शुरू हुआ, तो लोगों में आ गया एक डर निकल गया। तो अब सबके पास जो 2 पैसा लगा है, जिन जिन के पास पैसा था वो अपने बिजनेस में एक्सपेंशन अप कर रहे हैं। तो ये इन चीजों का मिला जुला सर, अभी जो प्राइमरी काम है वो शुरू हुआ है और बहुत कुछ करना बाकी है। इंडस्ट्रियलाइजेशन क्यों नहीं होगा? आपने कहा कि भाई गांव से ज्यादा लोगों को एग्रीकल्चर से निकाली और बाहर नहीं, कैसे जाएगा? हमारे यहाँ क्यों कोई आएगा इंडस्ट्री लगाना, किस बात के लिए आएगा? जब बिहार झारखंड एक था तब तो फ्रेट इक्वलाइजेशन की पॉलिसी आपने चलाई, टाटा इतना पहले आए खोजते हुए, जमशेदपुर जो बाद में कहलाया वहां पहुंचे सिंघू में, उनको स्टील का प्लांट लगाना था बाद में। तो भाई आजादी के बाद आपने पॉलिसी ऐसी बना दी कि चाहे पश्चिम में खोलो या दक्षिण में खोलो, फ्रेट को हम सब्सिडाइज करेंगे, तो सब तो उधर चला गया। अब 92 में के बाद लिबरलाइजेशन आया तो इन लोगों ने बंद किया, जब बंद किया तो बचा क्या है? आप जरा बताइए, अभी जो फ्रेट कॉरिडोर की बात आपने कही, इंडस्ट्रियल कॉरिडोर जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने तय किया, वो कहां का इंडस्ट्रियल कॉरिडोर तय किया? वही वेस्ट है, वही साउथ है, कहां ईस्ट में इंडस्ट्रियल कॉरिडोर देंगे? उन्हीं जगहों पर इंडस्ट्रियल कॉरिडोर देने, उसके लिए अलग से रूट बनाएंगे और उनको सुविधा देंगे, रेल का होगा, एक एक चीज होगा। तो जब एक बार किसी एरिया में पहले के पॉलिसी के चलते हब बन गया तो दूसरी जगह लोग क्यों जाएगा यूं ही आसानी से? दूसरी जगह जाने के लिए लोगों को भेजना पड़ेगा और क्यों मैन्युफैक्चरिंग होना चाहिए? आज शुरू हुआ, ऐसा नहीं है, जो मैन्युफैक्चरर्स हैं बहुत सारी चीजों को, जैसे बिस्किट ही है, डिटर्जेंट ही है, कई तरह के प्रोसेसिंग की चीजें हैं, लोग ला रहे हैं खुद। लेकिन बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट लाने के लिए, जिसमें इंप्लॉयमेंट पोटेंशियल भी है, उसके लिए अगर हमको कोई सहारा मिलेगा तो स्पेशल कैटेगरी के लिए 2 कंपोनेंट है, टैक्स कंसेशन इज 1 कंपोनेंट। अच्छा, आप वेस्ट में और साउथ में तो आप इंडस्ट्रियल कॉरिडोर बना दे रहे हैं पहले से इंडस्ट्री, तो इंडस्ट्री वहां जाएगी या हम लोगों की तरफ आएगी? तो उसको जिसको कहते हैं थोड़ा सा काउंटर बैलेंस करने के लिए, यहां टैक्स कंसेशन एक चीज, और दूसरी चीज है कि अगर स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दे तो जो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है उसमें हमारा शेयर कम होगा, शेयर कम होगा तो हमारा बचेगा। हमने हिसाब लगाया, आज हम 6 से 7 हजार करोड़ सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम में लगाना पड़ता है हमको अपने बजट, हिसाब 3-4 हजार करोड़ की बचत हो जाएगी। तो वो पैसा तो हम लोग लगा सकेंगे ना, हमारे जो हमारा जो एम्बिशियस एग्रीकल्चर रोड मैप है किसी और चीज, तो इसलिए चाहिए। और ये जो नैरो बेस है, धीरे धीरे बेस बढ़ेगा, ये ग्रोथ रेट कितना दिन रहेगा तो बस्ट हो जाएगा। बेस जब वाइडन करेगा तो ग्रोथ रेट इस आधार पर थोड़ी सस्टेन करेगा। लोगों के मन से डर निकल गया, कुछ अपनी पूंजी लगा रहे हैं, लोगों की जरूरत है, आ जा रहे हैं, ये उतने दिनों तक सस्टेन नहीं करेगा। इसको सस्टेन कराने के लिए इसको स्पेशल ट्रीटमेंट, और दूसरी बात है वर्ल्ड ओवर हुआ भाई, हमारे यहाँ तो वो लैंड लॉक स्टेट है, लिस्ट डेवलप्ड है, तो डिफरेंशिएटेड ट्रीटमेंट तो वर्ल्ड ओवर मिलता है लैंड लॉक स्टेट को।
तो आप लैंड ऑफ स्टेट को लेकर हमारे कोई मिनरल सैंड की बात आप करें, हमने पहले कहा उस पर हम पूरा काम करें, अगर उससे कुछ निकल गया तो निकल गया। हाँ हमारे यहाँ है, आज जिसको पानी की बात कह रहे हैं वो पानी बाहर अब ज्यादा नहीं, अब तो गंगा की अविरलता खत्म होगी कंटिन्यूटी, छोड़ दीजिए दूसरी नदी होगी, बुरा हाल होने जा रहा है, इसलिए पानी अब ज्यादा नहीं है बिहार में। हाँ एक पुराना अध्ययन है जिस पर काम नहीं हुआ है, वो जो नीचे के एक्वेफर्स है, कहा जाता है कि उसमें काफी पानी है, तो उसको कब एक्सप्लॉइट करेंगे, वो तो होगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की प्रॉपर्टी, स्टेट गवर्नमेंट को क्या मिलने वाला है अगर वो नौबत भी आएगी तब। इसलिए सैंड पर तो हम सोच रहे हैं, लेकिन बिहार के इंडस्ट्रियलाइजेशन के लिए और प्रोग्रेस के लिए और ये जो ग्रोथ मोमेंटम है इसको बनाए रखने के लिए, और अभी लोगों में उत्साह है, इसलिए हम लोगों का स्पेशल कैटेगरी, स्पेशल कैटेगरी हम क्यों नहीं बनेंगे, हमारा तो समूचा फ्लड से नुकसान होगा, कौन देगा, ये स्टेट गवर्नमेंट के मुद्दे की बात है कि हर बार नेपाल से और हिमालय से पानी आएगा हमको बर्बाद करके चला जाएगा, क्या मिलता है बिहार, हमने पहले बता दिया गंगा को रोक दिया बराज बना करके, कहने को बराज से रुकता नहीं लेकिन रुक गया, समूचा सिल्ट हो रहा है, हमारी इकोलॉजी को चौपट कर दिया, हमारे अब कम पानी में फ्लड आ रहा है और ठीक कह रहे वैसे सिल्ट फैल रहा, सैंड फैल रहा, तो इस तरह से स्पेशल कैटेगरी, अब आप कहते हैं जो पांच क्राइटेरिया बनाया गया इंटरनेशनल बाउंड्री में तो हम है, और जिसको कहिए कि बिल्कुल ही जो नीचे का है हमारी आर्थिक स्थिति है, टैक्स बेस इतना नैरो है, ये लोग बराबर कहते रहते हैं, हम जैसा विजयलक्ष्मी ने भी कहा ये हम लोग परमानेंट सेटलमेंट एरिया में, अंग्रेजों ने भी कोई इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बनाया और आजाद भारत में नहीं बना, इंफ्रास्ट्रक्चर पर तो ध्यान ही नहीं दिया, स्टेट का तो कोई फॉर्मेशन ही नहीं था, जमींदारों ने पैसा दे दिया फिक्स कर लिया अंग्रेजों ने उनके साथ, और ना नीचे कोई मैसेजरी पुलिस को छोड़ करके कोई किसी भी तंत्र का विकास किया अंग्रेजों ने, और आजादी के बाद भी नहीं हुआ, तो देखिए हमारे, इसलिए हम लोगों ने कहा क्राइटेरिया बदलिए, जो स्पेशल कैटेगरी स्टेट है उनका जो पर कैपिटा इनकम है उससे भी नीचे बिहार पर कैपिटा इनकम में सबसे नीचे, तो हमने दिल्ली में लोगों को कहा कि भाई हमको कुछ नहीं चाहिए, नेशनल गेम पर कैपिटा इनकम हो, इंडस्ट्रियल ग्रोथ हो, आदि आदि हर चीज में ह्यूमन डेवलपमेंट हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, सब पर एक नेशनल मीन लीजिए, और नेशनल मीन से जो नीचे बेस्ड ऑन द डिस्टेंस आप उनको मदद करिए, और ऐसा एक नया स्पेशल कैटेगरी बनाइए। तो मुझे खुशी है कि इकोनॉमिक सर्वे में भी और फाइनेंस मिनिस्टर के बजट स्पीच में भी क्राइटेरिया को रिविजिट करने का आश्वासन हो, तो क्राइटेरिया रिविजिट होगा तो स्पेशल कैटेगरी होगा तो हमारा ग्रोथ स्टेबलाइज करेगा, आबादी का जो हिसाब है 25% ग्रोथ हुआ, हम एक अलग बात है उसके लिए पहल कर रहे हैं, लड़कियां पढ़ जाएगी तो फर्टिलिटी रेट घटेगा, तो भाई सबके लिए तो पैसा चाहिए, सिर्फ सड़क बन जाने से मैं नहीं समझता हूं, इसलिए हमारा ध्यान रहा है, हमारा जो ग्रोथ मॉडल है बिहार का वो ग्रोथ मॉडल है, हम एक साथ फिजिकल और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर पर ध्यान दे रहे हैं, हम अगर रोड और बिजली पर ध्यान केंद्रित कर रहे हैं तो हम वो गरीब की झोपड़ी पर रहने वाले इंसान की भी चिंता कर रहे हैं कि दोनों को, लेकिन अब हमारे यहाँ तो इतना ज्यादा एक तरह से कहिए कि एक्सपेक्टेशन का एक्सप्लोशन है, अगर 5 साल ठीक से चल गया दोबारा मौका मिला तो एक्सप्लोशन है, और बाकी स्टेट कोई समस्या है नहीं, बाकी स्टेट को ये सब समस्या नहीं जो हमारी समस्या है, अगर छत्तीसगढ़ है तो वहां बहुत अच्छा काम किया है, आप देख लीजिएगा पीडीएस सबसे अच्छा काम किया है पीडीएस में रमन सिंह की जी के नेतृत्व में हुआ, हम सब चाहते हैं उस तरह का पीडीएस हम बना सके, बहुत अच्छा काम पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, लेकिन भाई उनको तो रिसोर्सेज है, वो लोग सरप्लस है, पावर का ट्रेड करते हैं, मिनरल्स है, सब कुछ है, एरिया बड़ा है, नक्सल प्रॉब्लम एक एरिया में है तो उसको काट भी दीजिए हटा भी दीजिए तो बाकी एरिया देख लीजिए कितना बड़ा, आबादी कितनी कम है, मध्य प्रदेश एरिया ह्यूज आबादी कम,
हमारा इंच इंच उपजाऊ लोग 10.5 करोड़ एरिया 94,000 स्क्वायर किलोमीटर तो हमारी समस्या दूसरी और इतना ज्यादा फर्टाइल ब्रेन कहीं नहीं। यहाँ के लोग मेहनती भी हैं और यहाँ के लोग इंटेलिजेंट भी हैं और कई मामलों में तो कोई जवाब ही नहीं। तो यहाँ इतनी आसानी से काम नहीं चलेगा, वहाँ यहाँ तो कुछ स्पेशल एफर्ट करना पड़ेगा। इसलिए कृपा करके हम हाथ जोड़ेंगे, 2 दिन और रुकिए, हम और करेंगे आपके सामने लेके चीज का प्रेजेंटेशन देंगे। अभी तो आपको भी दूसरे जगह पर काम होगा, हमको भी और काम है, सब लोगों को यहाँ रोके रखना ठीक नहीं है, हम भी तो सुनने आए थे। लेकिन जैसा हमने शुरू में कहा कि बात उधर चली गई है, तो अगर उसमें थोड़ा हम हस्तक्षेप न करें तो ये बात बड़ी रोचक मोड़ में पहुंची, रोचक दौर है। पहले तो कोई मानता ही नहीं था, कहता था कि यूनाइटेड रिजोल्यूशन है तो क्या, ये होना नहीं। आज जब इकोनॉमिक सर्वे और फाइनेंस मिनिस्टर के बजट स्पीच में रिविजिट करने की बात आ गई है तो हमारी स्पेशल कैटेगरी की लड़ाई तो बहुत ही इंटरेस्टिंग दौर में पहुंच गई। इसको हम डिसाइसिव दौर में ले जाएंगे और सिर्फ हम ही को क्यों, नेशनल मीन से नीचे जितने राज्य हैं बेस्ड ऑन डिस्टेंस एक फॉर्मूला बनाइए, उनको दीजिए टैक्स कंसेशन दीजिए या आपको और उसके अलावा ये दीजिए सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम तो लोग थोपते ही नहीं है, हमारे स्पेस को ही ना उछीनते हैं। हमारा जो फिस्कल स्पेस है लिमिटेड, और उसके बाद दिल्ली से लोग आएंगे और यहां भाषण करेंगे कि भारत सरकार की ये स्कीम ठीक से लागू नहीं होगी, लागू और ये मुफ्त में, उसमें पैसा भी लगाना पड़ेगा। सर्व शिक्षा अभियान, हमारा जो सर्व शिक्षा अभियान का इस बार का बजट उन्होंने अप्रूव किया वो नहीं दे रहे। मनरेगा, इसका जो लेबर बजट एक्सेप्ट किया नहीं दे रहे। अब आप बताइए, ये है तो सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, जो फ्लैगशिप स्कीम्स है उसका कहानी आपको बता दिए। प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना में तो हमारे कोर नेटवर्क को ही नहीं मांग रहे थे 5 साल, बड़ी मुश्किल से 1-1.5 साल पहले कोर नेटवर्क मांगे, लेकिन रिलीज ऑफ फंड स्लो है। तो बहुत सारी ऐसी बातें, ये ग्रोथ है तो ये बिहार के लोगों का कमाल, मेरा इसमें कोई रोल नहीं। स्पेशल कैटेगरी मिल जाएगा तो आप समझ लीजिए कि बिहार सही मायने में एक मॉडल बनेगा। इतनी बड़ी आबादी, कम इलाका, सबके अंदर का जो पोटेंशियल है वो उभर कर सामने आएगा। आज एक लास्ट बात हम कह रहे हैं कि बिहार ग्रो कर रहा है तो हमारा जो पॉपुलेशन है देश का 8% है, लेकिन नेशनल जीडीपी में हमारा कंट्रीब्यूशन कितना, 2.9%। हम मिनिमम 8% को कंट्रीब्यूट करना चाहेंगे ना, 8% क्यों नहीं हम कंट्रीब्यूट कर पा रहे डिस्पाइट ऑल आवर एफर्ट्स। स्पेशल कैटेगरी दे दीजिए, बिहार 8% से भी ज्यादा 10% पर जाए। आज जो ग्रोथ रेट फ्लक्चुएट करता है आंकड़ों का तो आप लोग जानिएगा, आप अगर लिखते नहीं टाइम्स ऑफ इंडिया में बिहार का ग्रोथ रेट, आपने बिल्कुल ठीक बात कहा, हम लोग जो काम कर रहे थे उनको क्या पता ग्रोथ रेट, आपने लिखा कि ग्रोथ रेट है तब हम लोग गए, तब हमारे विरोधी कह रहे थे कि भाई हम लोग झूठा आंकड़ा पेश कर रहे हैं। भाई हम तो जान भी नहीं रहते, आप अगर नहीं लिखते टाइम्स ऑफ इंडिया में, टाइम्स ऑफ इंडिया ने एक स्टोरी भी उस दिन छापा तो देखते न देखते, लेकिन आपने लिखा उसका एनालिसिस किया तो सबका ध्यान गया, हम लोगों का भी ध्यान गया, तो भी वेरी फेयर। आप तो ग्रोथ रेट बात हो रही है सब जगह, वरना दूसरे राज्य के लोग बोलते थे कोई मीटिंग में ग्रोथ रेट को हम ध्यान नहीं, हम कहे कि अभी हम उस क्लब में नहीं, हम तो उसके बहुत बाहर। और आज देखे तो प्रधानमंत्री जी ट्वीट कर रहे हैं कि बीमारू स्टेट से निकल गया। देखिए ये सही तस्वीर नहीं है, डिस्पाइट अवर ग्रोथ स्टिल वी आर लिस्ट डेवलप, मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल लिविंग बिलो पॉवर्टी लाइन लिव इन बिहार, वी आर स्टिल लोएस्ट सो फार एज इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट इज कंसर्न। इसलिए अभी ये स्थिति में तो स्पेशल ट्रीटमेंट चाहिए, और स्पेशल ट्रीटमेंट स्पेशल कैटेगरी समवट डिफरेंट फ्रॉम स्पेशल असिस्टेंस। स्पेशल असिस्टेंस तो
कानूनी हक है हमारा, बिहार लॉ रीऑर्गेनाइजेशन बिल में लिखा हुआ। ये हमने डिप्टी चेयरमैन साहब को दिखाया, वो थोड़ा सा वेवर कर रहे थे, तो हमने प्रोविजन पढ़ के सुना दिया था, ये पार्लियामेंट का एक्ट है। तब वो तब से समझने लगे हैं, तो स्पेशल असिस्टेंस वाली बात अलग है, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस प्लीज अभी इस पर थोड़ा और चिंतन कीजिएगा और अभी आप फाइनल भी बन। और बाकी आपने जो पहली बातें हमेशा आपको सुनना रिफ्रेशिंग होता है, आपका एक अपना एनालिसिस का तरीका है, अपना एक ढंग है। और सबसे बड़ी बात मुझको लगता है कि इकोनॉमिक्स के दुरूह चीजों को, डिफिकल्ट चीजों को आप इस ढंग से अपने आर्टिकल्स में लिखते हैं कि नेचुरली जो इकोनॉमिक्स के मामले में लेमैन है उसकी भी दिलचस्पी इकोनॉमिक्स को समझने में हो जाती है। तो इससे बढ़िया तो और कोई टीचर है नहीं। हम आज भी याद करते हैं कि हमको मैथमेटिक्स पढ़ाने वाले जो टीचर थे उन्होंने इंटरेस्ट डेवलप कर दिया। टीचर का काम यही है कि इंटरेस्ट डेवलप कर, फिर तो विद्यार्थी में पोटेंशियल है। तो आपने क्यूरियोसिटी जगा दी लोगों को, इंटरेस्ट डेवलप कर, लेकिन आप इतना अच्छा काम कर रहे हैं, मैं कहीं आपके एक आध शब्द से हम लोगों का नहीं चाहेगी कि आप चाहते हैं कि बिहार आगे बढ़े। और बाकी बातें जब हम मिलेंगे और हम बात करेंगे, चलिए सर